नमस्कार, आप देख रहे हैं यूपी न्यूज एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। पूर्व ग्राम प्रधान की एक दिन पूर्व गोली मारकर कर दी गई थी हत्या। परिजन घर पर शव रखकर उच्च अधिकारियों को मौके पर आने की कर रहे मांग। पुलिस प्रशासन की कार्यवाही से आक्रोशित है परिजन। परिजनों को समझाने बुझाने पहुंचे हैं बदलापुर क्षेत्राधिकार अरविंद कुमार वर्मा। परिजनों को समझाने बुझाने की बजाय कुर्सी पर बैठाकर लगा रहे हैं खर्राटे। सीओ का खर्राटे लगाने का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से हो रहा है वायरल। सिंगरामऊ थाना क्षेत्र के इनामीपुर गांव का पूरा मामला। आज की खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए यूपी न्यूज एक्सप्रेस। नमस्कार।